अरे वाह बेबी, तुम्हारे पास कितनी अच्छी कार है। अरे ये तो रेड कलर की कार है। अरे तुम कहाँ जा रहे हो बेबी? अच्छा चलो हम मार्केट चलते हैं। अरे ये रोड में क्या आ गया? रोड में तो एक आर्मी का हेलीकॉप्टर है। अरे ये इधर क्या कर रहा है? अरे ये तो बहुत बड़ा हेलीकॉप्टर है, पर इसको तो यहाँ रोड पे नहीं होना चाहिए। चलो हम इसको उड़ा के ले चलते हैं। वाह ये देखो, इसके पंखे कितने तेज चल रहे हैं। वाह चलो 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 चलो, हम इसको अपनी अच्छी जगह पे छोड़ देते हैं। ये है तुम्हारा हेलीपैड। चलो आप यहाँ पे रुक जाओ, बहुत अच्छे हो तुम। चलो अब हम चलते हैं मार्केट। कहाँ गई हमारी गाड़ी? ये रही हमारी गाड़ी। चलो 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 चलो, ला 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 ला। अरे ये क्या आ गया? अरे ये बेबी, ये बेबी यहाँ पे कैसे आ गया रोड में? तुमको तो घर पे होना चाहिए, तुम इधर क्या कर रहे हो? बेबी तुमको तो घर में होना चाहिए। वाह, पर ये बेबी के पास क्या है? अरे ये बेबी के तो निप्पल में तो लाइट जल रही है। अरे ये बेबी कितना अच्छा है, ये तो चलता भी अपने आप। वाह ये तो दूध पी रहा है बेबी। चलो तुम साइड हो जाओ, हमको जाने दो, हमको मार्केट में जाना है। आप साइड में होकर दूध पिए। चलो चलो बच्चों, अब हम चलते हैं मार्केट। ला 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 ला। अरे ये क्या? ये एक और गाड़ी आ गई। कहाँ से बार बार गाड़ियां आ जाती हैं हमारे सामने? तुम किस लिए आ गए यहाँ पे? चलो तुम भी साइड हो जाओ। पर इनके नीचे ये क्या है? अरे ये तो एक लाल बटन। अरे वाह, ये तो कितनी अच्छी लाइट जल रही है। तो एक डांसिंग कार है। वाह ये तो कितना अच्छा डांस कर रही है कार। ओहो वाह, मजी आ गई। ये कितना अच्छा डांस कर रही है गाड़ी। वाह वाह, ये देखो, ला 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 ला। कितना अच्छा डांस करती है ये गाड़ी। वाह, पर चलो अब मार्केट के लिए देर हो रही है। चलो मार्केट चलते हैं। चलो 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 मार्केट चलते हैं। ला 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 ला। अरे ये क्या? एक और गाड़ी आ गई। ये कहाँ से बार बार गाड़ियाँ आ जा रही हैं? चलो ये तो एक रेसिंग कार है। पर ये आप इधर क्या कर रहे हो? ये आपका रेसिंग कार का ट्रैक नहीं है। चलो चलो चलो, आप साइड हो जाओ, नहीं तो गाड़ी ठुक जाएगी। आप साइड हो जाओ, यहाँ पे रहना ठीक नहीं है। चलो चलो चलो, आप साइड हो जाओ। चलो चलो आप साइड हो जाओ, जाओ आप अपने रेसिंग ट्रैक में जाओ। चलो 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 चलो, अब हम मार्केट चलते हैं। वाह, अरे ये क्या? अरे ये तो एक, अरे वाह ये कितना अच्छा बंदा। ये एक बाबू भी है। वाह इनके हाथ में क्या क्या है ये? अरे इस बाबू के हाथ में तो निप्पल है, वो भी दो दो निप्पल है। अरे ये तो डांस भी करता है। वाह अरे अरे अरे, ये कितना अच्छा डांस कर रहा है। वाह अरे ये तो गुलेटा मार रहा है। अरे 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 अरे, वाह तुम कितने अच्छे बेबी हो, कितना अच्छा डांस करते हो आप। आपके अंदर तो एक लाइट भी जल रही है। चलो आप इधर अब रेस्ट करो, आपने बहुत अच्छा डांस दिखाया। वाह तुम बहुत अच्छे बेबी हो। चलो आप इधर आराम करो। अरे ये क्या? अरे ये तो एक बस पलट गई है। ये बस के ऊपर ये क्या है? अरे एक गेंडा और एक डायनासोर। बाप रे, ये इधर क्या कर रहे हैं? इनको तो जंगल में होना चाहिए। अरे एक डायनासोर टैंक के ऊपर है। बाप रे, अरे एक डॉल को मारने जा रहा है डायनासोर। बाप रे, ऐसा नहीं करना डायनासोर। आप इधर क्या कर रहे हो? आपको तो जंगल में होना चाहिए। बचाओ बचाओ बचाओ। चलो चलो हम बचाव करते हैं। चलो चलो चलो, वाह या ये ये देखो, हमने इन डायनासोर को, खतरनाक डायनासोर को मार गिराया। वाह, चलो हम अपनी गाड़ी को बचाते हैं। ये देखो हम एक क्रेन ले आए हैं। इस क्रेन की मदद से हम इस बस को बचाएंगे। चलो हम इसका हुक फंसाते हैं बस के अंदर। वाह चलो चलो चलो, देखो ये कैसे क्रेन बस को बचाएगी। खींचो क्रेन। अरे आपने तो एक बार में इसको सीधा कर दिया। तुम बहुत अच्छी क्रेन हो, तुमने बहुत बड़ा काम किया है। वाह ये कितनी लंबी बस है। चलो चलो अब आप भी चलो। वाह, अरे ये बंदर मामा, अरे ये बंदर मामा क्या कर रहे हैं? उल्टे कैसे हो गए हैं बंदर मामा? अरे ये बंदर मामा बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहे। चलो उनको इनको सीधा करते हैं। वाह ये कितने, अब देखो कितने बढ़िया लग रहे हैं बंदर मामा। आपको उल्टा किसने किया था बताओ? हम उसको बहुत मारेंगे। अरे तुम तो डांस भी कर रहे हो। ये डिच्चिक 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 डिच्चिक, कितना अच्छा डांस करते हो। अरे ये गेंडा इधर क्या कर रहा है? अभी जंगली जानवर, अभी तक तुम लोग इधर हो। चलो हम आपको जंगल में छोड़ के आते हैं। आप लोग बहुत बुरे हो, आप लोगों को यहाँ पे नहीं रहना चाहिए। आप लोगों की जंगल में जगह है, आप लोग जंगल में रहो। चलो चलो आप लोग एक एक करके लोड हो जाओ गाड़ी के अंदर। चलो चलो गाड़ी के अंदर एक एक लोड हो जाओ। चलो गाड़ी, तुम बहुत अच्छी, इनको छोड़ के आओ जंगल, इनको वापस नहीं लेके आना यहाँ पे।
वाह, ये डॉल देखो कितनी सुंदर डॉल है, कितने प्यार से बैठी हुई हैं। चलो ये टैंक आप भी जाओ अपने रास्ते में, इधर नहीं रहना, नहीं तो आप किसी को दुर्घटना हो जाएगी आपके साथ। चलो आप उधर जाओ। वाह, अरे बेबी तुम क्रेन के ऊपर क्या कर रहे हो? तुमको तो क्रेन के ऊपर नहीं होना चाहिए। वाह, ये देखो ये ट्रेन चुक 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 चुक, कितनी अच्छी ट्रेन है, कितना धीरे धीरे चल रही है। ये तो कोयला ले जा रही है। वाह, चुक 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 चुक। वाह, कितनी अच्छी ट्रेन है, ये धीरे धीरे चल रही है। अरे ये एक डॉगी भी है, ये डॉगी इधर क्या कर रहा है? अरे ये डॉगी के कान हिल रहे हैं। वाह, ये डॉगी नाचता भी है, कितना अच्छा डॉगी। अरे ये एक गाड़ी, ये गाड़ी किसने जमीन में गाड़ दी? नो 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 नो, ये गाड़ी को जमीन में नहीं होना चाहिए। ये ट्रेन चुक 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 चुक। चलो हम इसको रोक देते हैं, बहुत चल लिया तुमने, तुम अपने स्टेशन में खड़े हो जाओ। सबसे पहले हम इस बस को बचाते हैं। ये बस को किसने जमीन में गाड़ दिया? अरे ये तो एक एम्बुलेंस है। एम्बुलेंस तुम्हारा इधर किसने तुमको इधर गाड़ा? तुम्हारा काम है मरीजों को पहुंचाना एम्बुलेंस में। जाओ जाओ आप अपना मरीजों को ले जाओ। वाह, ये कितना अच्छा टॉय है। वाह, अरे ये एक हेलीकॉप्टर हेलीपैड में है। वाह वाह, ये डिचिक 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 डिचिक। अरे ये एरोप्लेन। वाह, हेलीकॉप्टर। ये झुक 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 झुक। अरे ये एक और डॉल। बाप रे, ये देखो दो बेबी, एक दूध पी रहा है एक नहीं पी रहा है। वाह, अरे ये क्या है? ये तो एक जेसीबी है, जेसीबी के ऊपर डायनासोर। डायनासोर आप अभी तक यहीं पे हो, अभी तक गए नहीं जंगल में। अरे ये बेबी की गर्दन इसने किसने यहाँ पे तोड़ के रख दी है? नो बेबी, ये डायनासोर ने किया। अभी हम डायनासोर को बताते हैं। चलो हम अपनी बंदूक लेके आते हैं, बंदूक से डायनासोर को मारेंगे। ये ढिया, ये देखो हमारा डायनासोर गिर गया। वाह, ये बंदूक तुम बहुत अच्छी हो, तुम यहीं पे रहो हमारे बेबी के पास। अभी हमारे बेबी को कोई भी डायनासोर मारेगा तो आप बंदूक से बचा लेना। चलो चलो चलो। वाह, ये कितना अच्छा खिलौना है। ये देखो डांस कर रहा है, ये डिचिक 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 डिचिक। तुम गिर जाओगे। अरे अरे नहीं नहीं नहीं, ज़्यादा नहीं ज़्यादा नहीं, गिर जाओगे। ये डिचिक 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 डिचिक। कितना अच्छा आप डांस करते हो। वाह, मज़ा आ गया आपका डांस देख के। हाँ चलो अब आप भी खड़े हो जाओ। चलो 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 चलो। अरे ये हमारे बेबे की गर्दन किसने जेसीबी में डाल दी? ये किसने किया ऐसी हरकत? ये बहुत गंदी हरकत, ऐसे नहीं करना है, हमारे बेबी को चोट लग जाएगी। चलो इसको यहाँ रख दो। देखो अब हमारा बेबी कितना अच्छा लग रहा है। डायनासोर तुमने किया होगा, मुझे पता है तुम ऐसे हरकत कर सकते हो, इसलिए तुमको यहाँ पे हम अभी तुमको जेसीबी में डाल के जंगल में छोड़ के जाओ। अभी आप जंगल में जाओ। चलो ठीक है, हम आपको यहीं जमीन में गाड़ देते हैं, जिससे तुम दोबारा वापस नहीं आ पाओगे। चलो चलो बहुत अच्छा, जैसे भी तुम गड्ढी खुदाई कर डालो इसके ऊपर मिट्टी। वाह बहुत अच्छा। ये बस अब नहीं आएगा हमारा डायनासोर। ये दबा दो इसको ढंग से। हाँ बहुत बढ़िया, जैसे भी आपने बहुत अच्छा काम किया। देवी अब तुमको कोई खतरा नहीं है डायनासोर से। अरे ट्रैक्टर ट्रैक्टर कहाँ जा रहे हो? वाह देखो दो बेबी आ गए हमारे। ये हमारा एक हेलीकॉप्टर, येलो कलर का एक हेलीकॉप्टर। वाह कितना अच्छा है। ये देखो डॉगी। वाह डॉगी तुम रेल की पटरी में। अरे फिर से आ गई हमारी ट्रेन। ये देखो हमारी ट्रेन आ गई। चुक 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 हमारी ट्रेन। वाह कितनी अच्छी ट्रेन है। जाओ अब अगले स्टेशन में रुकना आप।